Rahman Rahim. Today we are going to start with the group 7, which are known as halogens. This is the third video of the periodic table. Before this video, please go through the previous part for the better understanding. So let's start with the halogens. The group 7 elements have a particular name. They are known as halogens. Since the group 1 elements have a particular name, they are known as alkali matters, same as the group 7 elements also have a specific name for them and they are known as halogens. The elements present in the group 7 are, the first element is fluorine, the second one is chlorine, then comes bromine, iodine, and the last one is astatine. So these are the 1, 2, 3, 4, 5. Major elements. We have some other elements too, but those are radioactive elements और हम उनको properties के अंदर further explain नहीं करते. So हम इन्हीं 5 elements से majorly deal करेंगे, ठीक है? So the first point states that the group 7 elements are known as halogens. The next point states that they have 7 electrons in valence shell. So हमने पढ़ा हुआ है कि elements in the same group have same valence electron. Since they all belong to group 7, तो इसका मतलब है they all have 7 electrons in their valence shell. अगर हम fluorine के example है, fluorine has 9 electrons, तो अगर हम 9 electrons को divide करें in the उनके electronic configuration draw करें, so 2 and then comes 7. तो in total it has 9 electrons, जिसमें 7 जो हैं electrons they are present in the valence shell. इसी तरह से हम chlorine के example ले लेते हैं. Chlorine has 17 electrons. So अगर हम 17 electrons को draw करें, तो it is 2, 8 and 7. And it also have 7 electrons in its last shell, in its valence shell. इसी तरह से same bromine, iodine and astatine also have 7 electrons in their valence shell. The next point is they form anion of -1 oxidative state. पहली तो बात ये कि since ये known metals हैं, ठीक है? These all are known metals. So therefore they will form or forms negative ion. ठीक है, और नेगेटिव आयन को हम कहते हैं एन आयन. दिस इज द फर्स्ट थिंग. एंड द सेकंड थिंग इज दे ऑलवेज फॉर्म एन आयन विद द ऑक्सीडेटिव स्टेट ऑफ -1. अगर हम यहाँ पे NaCl की एग्जांपल लें, तो क्लोरीन हेयर हैज -1 ऑक्सीडेटिव स्टेट. अगर हम के Br की एग्जांपल ले लें, तो ब्रोमीन हैज -1 oxidative state. तो जब भी आपके जो group 7 के elements हैं, they form an ionic bond, they always have a -1 ion. क्यों? क्योंकि देखें, इनको अपना valence electrons complete करने के लिए सिर्फ 1 electron required होता है, जो एक ionic bond में gain कर लेते हैं. Since they are gaining 1 electron, so they will form -1 oxidative state. The next is they are known metals and exist in diatomic form. I had already told you कि these all elements are known metals and they always exist in diatomic form. अब ये diatomic form क्या होता है? देखिए बेटा, आपने हमेशा fluorine को F2 की form में देखे, fluorine Cl2, ब्रोमीन Br2. सो ये जो हमारे पास नॉन मेटल गैसेस हैं और नीचे जाते जाते लिक्विड बन जाएंगे और सॉलिड, ये हमेशा डायटॉमिक फॉर्म के अंदर होते हैं. दे ऑलवेज हैव, अगर हम इनको फ्री एनवायरनमेंट के अंदर या एटमॉस्फेयर के अंदर देखें, तो दे ऑलवेज हैव फॉर्म द डायटॉमिक मॉलिक्यूल्स. तो इनको इस वजह से हम कहते हैं कि दे आर नॉन मेटल्स एंड दे एग्जिस्ट इन डायटॉमिक फॉर्म. The next point is they form color compounds. जो जितने भी आपके पास ये group 7 के elements हैं, these all form color compounds. Fluorine का pale yellow color होता है, pale yellow color की gas होती है. Chlorine is yellow gas. Bromine is reddish brown and reddish brown liquid. And जो iodine होता है, वो black crystal होता है. तो सिंस दे ऑल फॉर्म कलर कंपाउंड्स, इसी वजह से हम इनको हेलोजेंस कहते हैं,
ठीक है। सो मैंने यहाँ पे इनके कलर्स लिखे भी हुए हैं कि फ्लोरीन हैज पेल येलो कलर, क्लोरीन हैज येलो ब्राउन कलर, ब्रोमीन हैज रेडिश ब्राउन लिक्विड एंड आयोडीन इज अ ब्लैक सॉलिड विद सप्लीमाइज इन पर्पल गैस। तो आप देख सकते हो कि इन सबके जो है वो कलर कंपाउंड हैं। द नेक्स्ट पॉइंट इज के मूविंग डाउन द ग्रुप द मेल्टिंग एंड द बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीजेस। जैसे जैसे वी मूव डाउन द ग्रुप द मेल्टिंग एंड द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ दीज एलिमेंट्स इंक्रीजेस। क्यों? बिकॉज द साइज ऑफ एन एलिमेंट इंक्रीजेस, साइज ऑफ एन एटम इंक्रीज। तो कभी कभी आपसे वो रीजन भी पूछ लेते हैं एग्जामिनर, तो रीजन इसकी है कि डाउन द ग्रुप जाते हुए आपके पास साइज ऑफ एलिमेंट जो है वो इंक्रीज करे, साइज ऑफ एटम बड़ा होता जा रहा है। देखें आप फ्लोरीन को देखें तो इट हैज टोटल 9 प्रोटॉन नंबर, क्लोरीन हैज 17, ब्रोमीन हैज 35, आयोडीन हैज 53 एंड एस्ट्रीन हैज 85। सो यू कैन सी के डाउन द ग्रुप जाते हुए उनका प्रोटॉन नंबर और एटॉमिक मास जो है वो इंक्रीज करता जा रहा है। द नेक्स्ट पॉइंट इज द कलर इंटेंसिटी ऑल्सो इंक्रीजेस। सो जैसे जैसे हम डाउन द ग्रुप जाते हैं दे डू फॉर्म कलर कंपाउंड, बट उनकी कलर इंटेंसिटी भी बढ़ती जा रही है और उनके स्टेट में भी चेंज आता जा रहा है। देखिए फ्लोरीन जो है वो पेल येलो कलर की गैस होती है, क्लोरीन जो है वो उससे डार्कर गैस होती है विच इज येलो ब्राउन गैस, देन कम्स ब्रोमीन विच इज अ लिक्विड ऑफ रेडिश ब्राउन कलर, एंड आयोडीन इज अ ब्लैक सॉलिड विथ सब्लिमाइज इन द पर्पल गैस। तो आप देख सकते हो कि उनकी कलर इंटेंसिटी भी इंटेंसिफाई होती जा रही है, डार्कर साइड पे जाती जा रही है और उनके स्टेट में भी चेंज आता जा रहा है। पहले दो एलिमेंट्स आर एग्जिस्ट इन गैशियस स्टेट, द नेक्स्ट एलिमेंट एग्जिस्ट इन द लिक्विड स्टेट एंड देन कम्स द सॉलिड वन। सो यहाँ तक आपने फिजिकल प्रॉपर्टीज डिस्कस किए, द नेक्स्ट आर द केमिकल प्रॉपर्टीज। सो द फर्स्ट बिफोर स्टार्टिंग द केमिकल प्रॉपर्टीज इट्स इंपॉर्टेंट टू डिस्कस द केमिकल ट्रेंड, द केमिकल रिएक्टिविटी ट्रेंड। सो इट स्टेट्स दैट द रिएक्टिविटी डिक्रीजेस डाउन द ग्रुप एज द साइज ऑफ एन एटम इंक्रीजेस, सो लेस फोर्स ऑन द वेलेंस इलेक्ट्रॉन ऑन द एंड द न्यूक्लियस। तो देखें बेटा ग्रुप 7 के जो एलिमेंट्स होते हैं, जैसे ये कंपाउंड बना हुआ है NaCl का, इसमें द सोडियम मेटल एलिमेंट इज डोनेटिंग एन इलेक्ट्रॉन टू क्लोरीन, राइट? क्यों? क्योंकि क्लोरीन का जो आपने अभी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाई है, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है 287। सो क्लोरीन को अपना आउटर मोस्ट शेल फिल करने के लिए रिक्वायर्ड वन इलेक्ट्रॉन, जो ये यूजली किसी मेटल स्पीशीज से ले लेता है अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए। सो देखें जैसे जैसे आपके पास हम डाउन द ग्रुप जा रहे थे, हमारे पास नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज हो रहे थे। फ्लोरीन की जो ऑक्सीडेटिव स्टेट थी वो थी 2 और 7। क्लोरीन की ऑक्सीडेटिव स्टेट आपके पास इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन थी 287। इसके पास 2 शेल्स थे और इसके पास 3 शेल है। तो इसी तरह से जैसे हम फर्दर नीचे जाएंगे ब्रोमीन की तरफ, तो उसमें नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज हो जाते हैं। तो जैसे जैसे नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज होते जाएंगे, जो आपका न्यूक्लियस होता है जो सारे इलेक्ट्रॉन्स को होल्ड करके रख रहा होता है, जिसने अट्रैक्ट करना है इलेक्ट्रॉन्स को, उसकी जो पावर है ऑन द अदर एटम वो कम हो जाती है। तो इस वजह से वो जल्दी से इलेक्ट्रॉन पुल नहीं कर पाता और उसकी जो इलेक्ट्रॉन पुलिंग पावर है वो कम हो जाती है। इस वजह से हम कहते हैं कि डाउन द ग्रुप जाते हुए ग्रुप 7 की रिएक्टिविटी डिक्रीज कर जाती है। सो ग्रुप 7 के एलिमेंट्स एक पर्टिकुलर केमिकल रिएक्शन देते हैं विच इज नोन एज डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होता है? अ रिएक्शन इन विच मोर रिएक्टिव हेलोजेंस replaces the less reactive halogen from its salt or from its compound. So मैंने अभी आपको बताया कि down the group जाते हुए reactivity decrease कर रही है। इसका मतलब है कि among the group 7 elements, the fluorine is the most reactive element, then comes chlorine, then comes bromine, फिर iodine और फिर astatine. तो वो displacement reaction में क्या बता रहा है? वो ये कह रहा है कि जो आपका reactive halogen होता है, it replaces the less reactive हेलोजिन फ्रॉम इट्स सॉल्ट। सो आप यहाँ पे एग्जाम्पल देख सकते हैं, देयर यू हैव अ सॉल्ट ऑफ ब्रोमीन एंड वी हैड एडेड द क्लोरीन इनसाइड इट। अब हमारे पास प्रोडक्ट टेबल में सीक्वेंस क्या है? फ्लोरीन, क्लोरीन एंड ब्रोमीन। इट मीन्स क्लोरीन इज मोर रिएक्टिव, राइट? मोर रिएक्टिव एंड ब्रोमीन इज लेस रिएक्टिव। तो क्लोरीन क्या करेगा? उसकी जगह जाके सब्सिट्यूट कर देगा, उसको डिस्प्लेस कर देगा, खुद जाके
सोडियम के साथ अटैच हो गया और ब्रोमीन को उसने सेपरेट आउट कर दिया। इस वजह से हम कहते हैं कि दिस रिएक्शन इज नोन एज डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। एंड इसी रीजन की वजह से हम कहते हैं कि जो आपके ग्रुप सेवन के एलिमेंट्स हैं, दे आर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स। ठीक है, क्यों? क्योंकि ये आपके कंपाउंड को ऑक्सीडाइज कर देते हैं बाय रिड्यूसिंग इटसेल्फ। आप देख सकते हो कि यहाँ पे क्लोरीन की पावर जीरो थी और जैसे ही वो कंपाउंड बनाया गया, इट हैज ऑक्सीडेटिव स्टेट -1। सो ये जो ऑक्सीडेटिव स्टेट वाली चीज है, ये इंशाल्लाह मैं रिडॉक्स के चैप्टर के मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी और इस पॉइंट को फर्दर मैं एलेबोरेट उस चैप्टर में करूंगी। फिलहाल आप बस याद कर लें कि दे आर गुड स्ट्रॉन्ग और दे आर गुड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स, क्योंकि एमसीक्यूज में पूछ लेता है कि क्या इनके यूजेस हैं और दिस ऑप्शन इज करेक्ट फॉर विच एलिमेंट। तो इसलिए आपको पता होना चाहिए कि द ग्रुप सेवन एलिमेंट्स आर गुड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो आई विल डिस्कस द ग्रुप 8 एंड द ट्रांजिशन मेटल और